अब मटर पनीर बनाना नहीं करेगा परेशान, क्योंकि ये रेस्टोरेंट वाला तरीका है सबसे आसान। यहाँ पर लिए हैं थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती, 2 इंच अदरक को इस तरह से छीलकर टुकड़ों में काट लिए हैं, 2 से 3 हरी मिर्च। इस सभी को मिक्सी के जार में रखकर पीस लेंगे। सभी कुछ को पीस लिए हैं। अब इसे निकालकर एक बर्तन में रख लेंगे और चलते हैं आगे के स्टेप में। इधर पैन में 2 छोटी चम्मच सरसों तेल को गरम किए हैं। अब इसमें 300 ग्राम कटे हुए पनीर डालकर फ्राई कर लेंगे। पनीर को अलटते पलटते 2 से 3 मिनट फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम रखे हैं। पनीर फ्राई हो चुका है। अब इसमें 1 चम्मच तेल फिर से डालेंगे। जीरा डालेंगे आधी चम्मच, थोड़ी सी जावित्री, कुछ दालचीनी, कुछ बारीक कटे हुए लहसुन। 30 सेकंड लहसुन को इसी तरह चलाते हुए भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखे हैं। यहाँ पर 3 से 4 प्याज को स्लाइसेस में काट लिए हैं। अब इसमें डाल देती हूँ। प्याज को 2 से 3 मिनट भूनेंगे, इसका कलर गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज का कलर हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अब इसमें जाएगा थोड़ी सी बटर। यहाँ पर 4 से 5 टमाटर को स्लाइसेस में काट लिए हैं। अब इसमें डाल देती हूँ। आधी चम्मच नमक डालेंगे ताकि टमाटर जल्दी से गल जाएंगे। टमाटर अच्छी तरह से गल चुका है, तो अब इसमें जाएगा कुछ मसाले। हल्दी पाउडर 2 चम्मच, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच। मसाला को मिलाते हुए 30 सेकंड भून लेंगे। अब इसमें जाएगा सभी कुछ का पेस्ट जो पीस कर रखे हैं। हरा मटर डालेंगे 250 ग्राम। नमक डालेंगे 1 चम्मच। मटर को 4 मिनट भून लिए हैं, तो अब इसमें जाएगा 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर, पनीर मसाला 1 चम्मच। सभी मसाला को मिलाते हुए 2 मिनट भून लेंगे, मसाला को अच्छी तरह से भून जाने तक। सभी कुछ अच्छी तरह से भून चुका है, तो अब इसमें डालेंगे पानी 1 से 2 कप। वैसे आप अपना ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल सकते हैं। गरम मसाला 1 चम्मच। गरम मसाला को अच्छी तरह से मिला लिए हैं। अब इसमें जाएगा फ्राई किए हुए पनीर। अब इसे ढककर 4 से 5 मिनट पकाना है। फ्लेम को मीडियम ही रखे हैं। थोड़ी सी डालेंगे धनिया पत्ती। ये रेस्टोरेंट की नई रेसिपी मटर पनीर बनके तैयार हो चुका है। अब इसे सर्व कर लेती हूँ। ये रेस्टोरेंट जैसी मटर पनीर बनके तैयार हो चुका है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा।